शरीर ढीला छोड़िए, एकदम ढीला छोड़िए, बस। इनका पैर जो देखेंगे काफी डिफरेंस आ रहा है, इस तरह से आपसे देखिए तो काफी डिफरेंस आ रहा है, ये छोटा आ रहा है और ये वाला पैर बड़ा आ रहा है। ठीक है, छोड़िए ढीला, ढीला छोड़िए, देखेंगे ना ये काफी छोटा आ रहा है। करेंगे फिर उसके बाद देखते हैं कि कैसा रहता है इनका। ये पूरा दोनों अंगूठा एक बराबर है, कोई डिफरेंस नहीं है। पहले हम लोग ऐसे भी कर रहे थे तो भी छोटा बड़ा हो रहा था और ऐसे भी कर रहे थे तो भी छोटा बड़ा आ रहा था, लेकिन अभी देखेंगे तो कोई इसमें अंतर नहीं है, पूरी तरह से दोनों पैर के अंगूठे इक्वल है। इनको पेट में भी काफी इंडाइजेशन रहता है, कैसे बनता है, ठीक है, उसके लिए हम लोग इनके जो नाभि है थोड़ी सी ऊपर की तरफ शिफ्ट है, इसमें रहेगा। ये लीवर लिफ्ट टेक्निक है जिससे शोल्डर पेन हमारा इजीली इस तरीके से कम हो जाता है और लीवर में भी जो प्रॉब्लम रहता है, लीवर फर्स्ट ग्रेड का अपना इनलार्ज हो, फैटी लीवर हो, जो फर्स्ट और सेकंड ग्रेड का फैटी लीवर भी इससे ठीक हो जाता है। नहीं छोड़ेंगे, आगे थोड़ा झुकेंगे, हाँ बिल्कुल। और दर्द कैसा लग रहा है? कमर वाला, गर्दन वाला, कंधे वाला दर्द? अभी तो दर्द मेरे को कहीं नहीं दर्द, बस यही थोड़ा बुझा रहा। अभी दर्द बिल्कुल नहीं पता चल रहा है, बस एक गर्दन में पता चल रहा है, ठीक है, वो भी एक दो सेशन लगेगा, चला जाएगा। ये वाला दर्द कैसा है? अभी तो नहीं पता चला, अभी नहीं पता चल रहा, ठीक है, ये भी चला जाएगा कम्प्लीटली, ठीक है, पूरी तरह से।